खासकर वो स्टूडेंट जिनको बेसिक भी नहीं पता कॉन्ट का, VARC का, LRDI का। जो स्टूडेंट पहले से इन सब्जेक्ट को जानते हैं, पहले से बहुत कुछ कर चुके हैं अपने कहीं ना कहीं किसी ना किसी मोड पे करियर के, ठीक है, या कहीं से प्रिपरेशन कर रहे हो, वो हमारे थ्रू कर रहे हैं या किसी और इंस्टीट्यूट के थ्रू कर रहे हो, तो उनके लिए वीडियो बड़ा जोरदार रहेगा, कैसे इस मंथ को प्रोडक्टिव बनाना है। तो यस गाइज, आप सारे स्टूडेंट ने जिन्होंने कैट को कुछ तो पढ़ रखा है, कुछ तो प्रिपरेशन कर रखी है, और बस इस लास्ट मंथ को एक मोस्ट प्रोडक्टिवली, मोस्ट इंपैक्टफुल यूज करना चाहते हो एकदम सही तरीके से, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो बिल्कुल है।